अरे ओ हीरो, कब तक ये सड़ी हुई साइकिल चलाएगा? दम है तो हेलीकॉप्टर बना के दिखा। लगता है इनको इनकी औकात दिखानी पड़ेगी। अब मेहनत बोलेगी और जवाब आसमान देगा। मजबूत इरादा हो तो आसमान भी झुकना पड़ता है। मजाक उड़ाते रहना, अब आसमान में मेरा नाम उड़ेगा। आज मेहनत बांध रहा हूं, कल पूरा आसमान मेरे नाम होगा। जिस दिन मेरी मेहनत चलेगी उस दिन पूरी दुनिया रास्ता छोड़ेगी। अब उड़ान सिर्फ आसमान की नहीं होगी, नाम भी ऊंचा जाएगा। अभी तो शुरुआत है, जब उड़ान भरेगा ना तो दुनिया रास्ता देखेगी। जिसे तुम मजाक समझते थे, आज वही तुम्हारा आसमान छीनने आया है। अरे नहीं, ये क्या हो रहा है? अगर असली मेहनत की जीत देखनी है तो लाइक करो और सब्सक्राइब करना मत भूलना।